हेलो गाइस, तो आप सभी का स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। तो गाइस आज हमें 2-3 दिन से खांसी हो रही है पूरा एकदम। तो उसके लिए हमारे घर के पीछे एक पेड़ है जिसका पत्ता का रस निकाल के हम लोग पीते हैं। तो इसलिए आप सभी लोगों को दिखाते हैं किस तरह से उसका प्रोसेस है और हम लोग रस निकाल के उससे पीते हैं। तो आइए आप सभी को दिखाते हैं। आप सभी लोग इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, आप सभी लोगों को अच्छी जानकारी मिलेगी। गाइस अब ये हो चुका है। अब इसको करेंगे क्या, दोनों हाथ से पकड़ के इसको मोड़ के मुट्ठी में कस लेंगे और उसके बाद हमें लेना है एक कटोरी लेना है और उस कटोरी में इसको दाबेंगे पकड़ के, तो इससे रस निकलेगा। और देखिए आप सभी लोग किस तरह से रस निकल रहा है, हल्का हल्का निकलेगा, ज़्यादा नहीं निकलता है। आप सभी लोग अच्छे से दाबिएगा इसे। देखिए किस तरह से दाब रहे हैं हम। उसके बाद अच्छे से निकालने के बाद ये पीने के लिए तैयार हो जाएगा। तो इसका रंग थोड़ा मैला टाइप का रहता है, तो कोई दिक्कत नहीं है उससे, और थोड़ा कड़वा भी लगता है, हल्का हल्का कड़वा लगता है। गाइस अब ये तैयार है और मैं इसे पी लेता हूँ। इसे डेली सुबह शाम पीने से खांसी ठीक हो जाएगी और 5-6 दिन में रिजल्ट मिल जाएगा। अगर आप सभी को हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए। मैं आगे आप सबके लिए इसी तरह का वीडियो लाता रहूँगा और ब्लॉग में ये सब वीडियो आता रहेगा।